वेलकम बैक टू अनदर वीडियो। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे शाम अदरीस की। ये बंदा पहले वंश या ब्लॉग बनाता था, लेकिन ये बंदा अब लोगों को चूतिया बनाता है। तो दोस्तों अपने लेस के पैकेट और इंचा टेप हाथ में पकड़ लो, तो नापते हैं इनकी पैन छोलियां। रशीदा ने मुझे यही कहा था। अरे वो तो डर मुझे क्या देख रहे हो? उन बदतमीजों ने मेरी आइसक्रीम गिरा दी है, जाके उनको मारो। लेकिन वो दो हैं और मैं एक। तुम मेरे लिए इतना भी नहीं कर सकते? अच्छा मैं कुछ करता हूँ। करने को क्या नहीं बहन चो, तूने जंग में लड़ने को जाना है। और साले जितनी तेरी सेहत है ना, अगर इसने तुझे गलती से भी फूक मार दी ना, तो तूने उड़ता उड़ता चांद पर चले जाना है। और पीछे से अमेरिका ने चीखें मारना शुरू कर देनी है कि पाकिस्तान ने बिना रॉकेट बंदर को चांद पर पहुंचा दिया। रुको। ओए बकरी के मुंह वाले, क्या कहा तूने? देखो भाई लोगों, मेरी बीवी ने कहा मैं आप लोगों को मारूं। ओए क्या बोला तूने? निकल यहाँ से वरना मार खाएगा। इस आदि मानव कांडक ने अपनी जिंदगी में पहली बार सच बोला है कि बकरी के मुंह वाला। जहाँ तक मारने की बात रही भूतनी के, तेरी सेहत तो साले मरी हुई मुर्गी से भी बदतर है। और जितनी तेरी सेहत है ना, तुझसे तो गली के कोई बच्चा भी ना डरे। और मजे की बात तो ये है कि आखिर में ये भाई साहब नॉक नॉक फनी जोक भी सुनाते हैं। शायद जिसको सुनने के बाद आपको टट्टी आना बंद हो जाए, या फिर आपको हंस हंस के आपके फेफड़े फट जाए। तो भाई इस चीज का मैं जिम्मेदार नहीं हूँ। मैं मान गई तुम्हें तो। वैसे मैं आपको एक जोक सुनाता हूँ। बोलो। नॉक नॉक। बाय बाय। बाय बाय हु? बाय बाय आईफोन। क्या? आपका आईफोन मैंने उन दोनों को दे दिया था। इतना फनी था ना कि हंस हंस कर मेरे तो फेफड़े ही फट गए। बहनचोद, जरा इसकी अगली वीडियो पर डेले फाड़ो। प्रैंक जैद अली एट हिज वेडिंग। About to go prank Zaid Ali at his wedding. I had this thing that I always wanted to do. I just want to pick you up on your way. Can you do that? I want to pick you up. मुझे नहीं पता था कि बहन तो टांगों से पकड़कर ऊपर उठाने को प्रैंक कहते। शायद अगर मुझे पता होता तो मैं भी 2 से 3 प्रैंक कर लेता। मेरे ख्याल से इसका दुनिया में यह ना सबसे बड़ा प्रैंक था। इस भाई साहब की शायद कोई वीडियो ना जिसमें गर्ल ना हो। गर्ल गर्ल और इसमें भी गर्ल। और इस भाई साहब ने चंद माह पहले एक ही रंडी रोना लगाया हुआ था। शादी कर ले। शादी तो करेंगी ना? I love you too। मुझसे शादी करोगी? आपने किससे शादी करनी है? शादी यू। तो शादी कर लो। तुमको क्या हुआ है? वो मुझे नींद आ गई थी। शादी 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 कर ले। शादी शादी शादी। इससे बड़ा चूतिया देखा है कभी? ये इतना बड़ा चूतिया है ना कि कोई भिखारी इसके अगर कुछ मांगने को आ जाए ना, तो इसे साइकिल निकाल के झूले देना शुरू कर देता है। ये इतना बड़ा चूतिया है ना कि कोई चोर इसके घर से टीवी चुरा कर ले जाए ना, तो पीछे से उसे आवाज देता है कि रिमोट तो मेरे पास ही है। तो फिर चोर इसे कहता है कि इसे अपनी गांड में ले ले। और दोस्तों आखिर में एक फनी सॉन्ग भी है जो इतना कोई फनी भी नहीं है। फजलुद्दीन ऑफिशियल फनी सॉन्ग। अम्मी कहती है, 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 अम्मी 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 कहती है, अम्मी कहती है, अम्मी कहती है, अम्मी कहती है, ना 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 ना। साला इतना फनी था ना कि हंस हंस कर मेरे तो फेफड़े ही फट गए। और साला इतने गंदे गंदे इशारे कर रहा है। पड़ोसी चप्पल उतार कर मारेंगे और बाद में पुलिस वाले इसकी गांड में डंडा लाजमी मारेंगे। और दोस्तों जैसा कि आपको पता है कि समुद्र तूफान को नापने के लिए वेक्टर स्केल का इस्तेमाल किया जाता है। बिल्कुल इसी तरह जैसे लोगों के चूतियापे को नापने के लिए चूतिया स्केल इस्तेमाल किया जाता है। और दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। मेरा ये वीडियो जस्ट एक मजाक था, तो इसे मजाक के तौर पर लेना, सीरियस बिल्कुल ना लेना। और दोस्तों अगर मेरा आपको वीडियो पसंद है तो मेरे वीडियो को लाइक करो
और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो, जो मर्जी करो, लेकिन लाल वाला जो सब्सक्राइब वाला बटन है उसे क्लिक करो। इसे ईंट मार कर फोड़ो या सर मार कर फोड़ो या चप्पल उतार कर मारो, कुछ भी करो, सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो, इसे शेयर भी करो। और दोस्तों मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज।